प्रदेश में बारिश की शुरुआत के साथ मौसम में नरमी आई है। राजधानी लखनऊ सहित प्रदेश के कई जिलों में कल हल्की से तेज बारिश हुई, जिससे तापमान में गिरावट आई। तेज हवा के साथ हुई बारिश से जगह जगह जलभराव भी हुआ है, जिससे लोगों को दिक्कत का सामना करना पड़ा। पेड़ और खंभे गिरने से यातायात बाधित हुआ और विद्युत व्यवस्था में व्यवधान आया। मिर्जापुर, वाराणसी, बलिया और बिजनौर सहित प्रदेश में कई जगह पर बिजली गिरी, जिससे 15 लोगों की मृत्यु होने का भी समाचार है। मौसम विभाग ने आने वाले 2-3 दिनों तक इसी तरह का मौसम बना रहने का अनुमान जताया है। मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश के कुछ स्थानों पर बदली छाई रहेगी और हल्की से तेज बारिश हो सकती है।